अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, कैसे हम सब लोग उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मेरे चैनल हाउस कंस्ट्रक्शन में आपको वेलकम करता हूँ। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि घर की तामीर के लिए कौन सी बजरी और रेत का इंतखाब करें। तो कुछ टिप्स हैं मेरे पास, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। आज मैं काफ़ी थक चुका था क्योंकि आज मैं दिहाड़ी पर गया हुआ था, तो वीडियो बनाने का बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था। लेकिन यार मैंने सोचा कि हर चीज़ के बारे में मैं बता रहा हूँ, घर की तामीर के बारे में, बुनियादों के बारे में, सीमेंट के बारे में, सरिये के बारे में, तो क्यों ना यार इस टॉपिक पर भी एक वीडियो बना दी जाए। तो वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले मैं बात करूंगा कि पाकिस्तान में घर की तामीर के लिए कौन कौन सी जो है बजरी यूज़ की जाती है। सबसे पहले जो बजरी यूज़ की जाती है वो होती है ज़ीरो की बजरी, उसके बाद आधी इंचज़ की बजरी, उसके बाद पौनी इंचज़ की बजरी, उसके बाद इंचज़ की बजरी। मतलब इस तरह स्टेप बाय स्टेप बढ़ती जाती है। जो ज़्यादा मोटी बजरी है वो बड़े कंस्ट्रक्शन के कामों में यूज़ होती है, मतलब कोई सड़क वगैरह गवर्नमेंट की बन रही है या मतलब बड़ा कोई कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है तो उसमें यूज़ होती है। तो पाकिस्तान में कौन सी बजरी जो है वो बेस्ट है। आजकल जो है पाकिस्तान में जगह जगह पर क्रश लगे हुए हैं, जगह जगह पर मतलब बजरी तैयार हो रही है। और पाकिस्तान में जो सबसे बेस्ट बजरी मानी जाती है वो चाक यारम पुल की, जिसको सरगोदे के नाम से जाना जाता है, वो बजरी जो है उसको तरजीह दी जाती है। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप अपने घर की तामीर के लिए सरगोदी की बजरी यूज़ करें। उसका कलर शायद ब्लैक होता है और वो हर साइज़ में आपको मिल जाएगी। ज़ीरो साइज़ में, मतलब आधी इंचज़ में, पौनी इंचज़ में, जो साइज़ आपको चाहिए। उसका सिर्फ फॉल्ट ये है कि वो मतलब थोड़ी सी दूर से आती है और उसकी मजबूती ज़्यादा होती है, थोड़ी सी वो महंगी मिलती है। उसके बाद आती है मलोट की बजरी, को भी बहुत इम्पोर्टेंट दी जाती है, इसकी भी मजबूती ठीक होती है। जो हमारे एरिए में आजकल जो है टॉप पर बजरी चल रही है वो सरगोदा और मलोट वाली बजरी चल रही है। मलोट वाली बजरी भी ठीक है, उसकी भी मजबूती ठीक होती है। तो उसके बाद मैं बात करूंगा कि रेत आप कौन सी यूज़ करें। तो रेत हमेशा मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि रेत आप जो है साफ़ यूज़ करें, मिट्टी से पाक होनी चाहिए आपकी रेत, आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप प्लस्तर वगैरह का काम कर रहे हैं या कोई भी काम कर रहे हैं, चुनाई कर रहे हैं, तो उसके लिए आपकी जो है रेत में पानी की मिकदार, मतलब कभी कभी ऐसा होता है कि दरिया का पानी जब मतलब बंद नहीं होता तो वो रेत ले आते हैं, वो बिल्कुल जो मतलब गीली होती है, उसमें सीमेंट बिल्कुल मिक्स नहीं होता। तो आप इस बात का ज़रूर ख्याल रखें कि रेत जो है वो वत्तर में होनी चाहिए, ना ज़्यादा मतलब गीली होनी चाहिए और ना ज़्यादा मतलब खुश्क होनी चाहिए, मतलब दरमियाना उसका जो है मेल होना चाहिए। तो अगर आप खुशक ले रहे हैं तो फिर भी ठीक है, लेकिन अगर ज़्यादा गीली है तो उससे इनका नुकसान ये होता है कि बाद में बहुत ज़्यादा मसला आता है, सीमेंट वगैरह उसमें सही जो है हल नहीं होता। तो इसलिए मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि हमेशा जो वत्तर वाली रेत है वो इस्तेमाल करें। उसके बाद रेत हमेशा मोटी रेत का इंतखाब करें। मोटी रेत अगर आप प्लस्तर कर रहे हैं, मोटी रेत से आपका प्लस्तर जो है वो जल्दी भी निकलेगा और सफाई में निकलेगा। जो बारीक रेत होती है वो बाद में जब मतलब कुछ अर्सा 2 साल या 3 साल गुजर जाते हैं, उस वो पाउडर की तरह जो है भरने लग पड़ती है, जो बारीक रेत होती है। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप मोटी रेत का इंतखाब करें। अगर आपको मोटी रेत प्रोवाइड है तो उसका यूज़ करें। तो ये थी आज छोटी सी वीडियो। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।